Hi guys, my name is Anuj Jindal and I welcome you to this another session on data interpretation. So, we have done data interpretation ke kuch questions. Kar chuke hain. Now, we'll move forward and do a lot more questions on data interpretation for the upcoming UGC NET examination paper 1. Paper 1 mein total 50 questions aate hain, jisme se 5 questions out of these 50 questions come directly. And every year consistently they come from data interpretation only. So data interpretation is very important. 10% uska total weightage examination mein. A little bit about myself. My name is Anuj Jindal. I have a JRF in the field of commerce. I have done MCOM from Delhi School of Economics. I've also worked in various public and private sector organizations. Like I worked in SBI as assistant manager and McKinsey & Company India also. I have taken UPSC interviews in the year 2012 and 14 and RPA interviews in 2014, 15 and 16. I am also an expert in UGC NET, RPA Grade B and SEBI examinations for the past 3 years. And so I prepare students on an academy. If you like this lesson, please subscribe and please follow me on an academy. That way you will get regular notifications about whatever new videos and new courses I keep creating on the platform. The exam is about 20 days away, so it's better that you cover everything through the medium of questions, and that is what we are doing right here. A little bit about the courses that are there on offer. You can purchase test series, which contains a total of 10 comprehensive mocks for phase 1, and these are very important because comprehensive mocks are the ones which you should be taking in order to get an idea as to how the examination is conducted and how you will be attempting these questions online. Similarly, there is a test series for both paper 1 and paper 2 as well, which is for $9.99. It covers commerce paper 2, 10 comprehensive mocks for paper 2 and 10 for paper 1. The third one that we have covers everything in paper 1 through videos. And this is specifically meant for students who have not started with their preparation and who want to cover as much as possible in the next 20 days. So there's a 40% discount going on this. It'll be very cheap, almost at the same price as of test series. And the last one that we have covers both paper 1 and paper 2 commerce video course. Everything is being covered through videos and it is priced at 3000 after 40% discount. So let's start with the question. The question is, the following pie chart represents the demand and supply of blood in a city of different blood groups in a certain period. The first important, most important thing is ki aapko samajhna zaruri hai ki pie chart exactly batana kya cha raha hai aur kya kya information aapko de raha hai. If you run in reading the pie chart or any kind of graph, if you are haphazard in it, aap jaldi jaldi mein padhenge usko, आपको वो अच्छे से समझ नहीं आया है, तो प्रॉब्लम क्या होगी कि आपका क्वेश्चन आंसर नहीं होगा. तो इसलिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप एडिक्वेट टाइम पाई चार्ट पे या जो भी आपको ग्राफ मिला है उसमें लगाएं. क्वेश्चन में क्या गया है, सप्लाई और डिमांड दोनों दी गई हैं ब्लड की और डिफरेंट ब्लड ग्रुप्स अवेलेबल हैं. चेक करना है सारे ब्लड ग्रुप्स यहाँ पर जो दिए गए हैं वो सेम है, ए बी ए बी एंड ओ, तो सारे ब्लड ग्रुप्स भी सेम है. डिमांड सप्लाई भी दी हुई है, लीटर्स में दिया हुआ है और ये परसेंटेज में दिया हुआ है. दोनों डेटा परसेंटेज में दिए हुए हैं, कुछ भी डिग्री में नहीं दिया है. एंड दैट इज ऑल्सो समथिंग दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड और नोट करना जरूरी है उसको दिमाग में, बिकॉज डिग्री में होगा तो डिवाइडेड बाय 360 करेंगे, परसेंटेज में होगा तो डिवाइडेड बाय 100 करेंगे सब जगह. इसमें दिया गया है सप्लाई 4000 लीटर है, डिमांड 16000 लीटर है और अलग अलग ब्रेकेज दिया हुआ है अलग अलग ब्लड ग्रुप्स का. सिंपल सा है. फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. इफ द रेशियो ऑफ सप्लाई ऑफ पॉजिटिव एंड नेगेटिव कॉम्बिनेशन ऑफ ब्लड ग्रुप्स ए बी ओ एंड ए बी आर 3:1, 4:1, 1:1 एंड 2:1, देन द ब्लड ग्रुप हैविंग द लीस्ट सप्लाई ऑफ ब्लड इज. तो सबसे पहले तो हमें सप्लाई की बात हो रही है यहाँ पर, बस डिमांड की बात ही नहीं हुई है. तो सप्लाई लिख लेते हैं ए बी ए बी एंड ओ. ये चार ब्लड ग्रुप्स हैं हमारे पास, ए बी ए बी एंड ओ, और इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हैं. तो ये हमने देख लिया कि चार ब्लड ग्रुप्स हैं, दोनों के पॉजिटिव और नेगेटिव्स दिए गए हैं और हमको देखना है कि कितना आंसर हमारा निकलता है. हमें बताया गया है कि
जो रेशियोज हैं वो हैं ए का 3:1, बी का 4:1, इसको भी लिख लेते हैं, अगर यहाँ पर स्पेस होती तो आप लिख लेते इस तरह से, ए का 3:1, बी का 4:1, देन यू हैव ओ, ओ ओ में दिया गया है 1:1, एंड ए बी में दिया गया है 2:1। तो ये हमने एक चार्ट बना लिया जिसमें हमने ए बी और ओ चारों ब्लड ग्रुप्स लिख लिए और उनके रेशियोज भी लिख लिए। अब सप्लाई 4000 लीटर है टोटल, टोटल सप्लाई आप देखेंगे 4000 लीटर है, और इसमें ए इज 25%, बी इज 20%, ए बी 10% एंड ओ 45%। तो इसको भी चार्ट में लिख लेंगे 25, 20, 10 एंड 45, 25%, 20%, 10% एंड 45%, ये हमारी चार्ट में आ जाएगी। अब हमने पॉजिटिव और नेगेटिव बता देना है। 3:1, 25% ऑफ 4000 टू बी डिवाइडेड इन द रेशियो ऑफ 3:1, मतलब 25% ऑफ 4000 कितना होगा, 4000 टोटल सप्लाई दी हुई है हमको, 4000 का आधा 2000, 2000 का आधा 1000, इस तरह से आप निकाल सकते हैं। तो 1000 हमारी टोटल है, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिकॉज हमें परसेंटेज में ही बताना है कि लीस्ट सप्लाई कितना है, तो जिसका मिनिमम परसेंटेज होगा उसका लीस्ट सप्लाई होगा। तो वी डोंट नीड 1000, 25% है अपना, 3:1 में डिवाइड करेंगे मतलब 1/4, 25% का 1/4 कितना होगा, 25% का आधा होता है 12.5, 12.5 का आधा होगा 6.25%। इस तरह से 1/5 ऑफ 20%, 1/5 ऑफ 20% 4:1 का रेशियो है तो हो गया 4%। इसी तरह से 1/3 ऑफ 10% मतलब 3.3%, और 45% का 1:1 में रेशियो है तो इसका हो गया 22.5। तो हमने देखा कि ए बी में नेगेटिव जो है उसका सबसे कम परसेंटेज वेटेज है, तो हमारा आंसर हो गया यहाँ पर बी, ए बी नेगेटिव। कैलकुलेशन अगर आप साथ में कर रहे हैं यू वुड अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, अ वेरी सिंपल क्वेश्चन बेस्ड ऑन वेरी सिंपल कैलकुलेशन। लेट्स हैव अ लुक एट द नेक्स्ट क्वेश्चन। इफ द टोटल डिमांड डबल्स एंड द डिमांड परसेंटेज ऑफ ब्लड ग्रुप ए बी रिमेन्स कॉन्स्टेंट देन विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू। इसमें दिया गया टोटल डिमांड डबल हो जाती है, मतलब 16000 से बढ़ के 32000 टोटल डिमांड हो गई, 16 से बढ़ के 32000 हो गई, एंड द डिमांड परसेंटेज ऑफ ब्लड ग्रुप ए बी रिमेन्स कॉन्स्टेंट। ए बी का जितना भी परसेंटेज था वो 15% था, तो 15 ही रहेगा, 15% था अब भी 15% ही है। देन विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू, सप्लाई ऑफ ब्लड ग्रुप्स, सप्लाई से कोई कनेक्शन ही नहीं है डिमांड का, इसीलिए ये दोनों गलत हो गए। डिमांड ऑफ ब्लड ग्रुप्स ए बी एंड ओ विल डिक्रीज, क्या डिमांड ब्लड ग्रुप्स ए बी एंड ओ की कम होगी या बढ़ेगी? नेचुरली डिमांड बढ़ेगी बिकॉज सप्लाई, बिकॉज डिमांड ऑफ ए बी इज इंक्रीजिंग इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज द सेम, तो इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज तो ए बी और ओ की या तो सेम रहेगी या बढ़ेगी, बट कम होने का कोई चांस नहीं है बिकॉज द टोटल डिमांड इज डबलिंग, टोटल डिमांड जो है वो 16 से 32 हो रही है। वेरी सिंपल क्वेश्चन, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। If a person having blood group O can donate maximum up to 2 liters at a time and a person having blood group A can donate 1 liter at a time, O can donate 2 liters, A can donate 1 liter at a time, ये हमें दिया गया है, then how many people are required to donate the blood for these two groups so that the demand for these two groups is met? अब डिमांड कितनी है हमको ये देखना है। Assume that apart from the blood obtained from the above donors, there is no other supply. अब सबसे पहले तो डिमांड देखनी है, ओ और ए की कितनी है, ओ का है 10% और ए का है 15%। वापस जाके देख लेते हैं एक बार, डिमांड इज 16,000 लीटर्स, आउट ऑफ दैट वी हैव टू सी फॉर ओ एंड ए, ओ इज 10% एंड ए इज 15% एंड 10%। ओके, सो आई होप नाउ इट्स क्लियर। सो वी हैव सीन दैट द डिमांड इज 15% एंड 10%, तो ओ का है 10% एंड ए का है 15%। ओके, 10% ऑफ 16,000 इज 1600, दिस इज द डिमांड फॉर ए एंड फॉर ओ, एंड ए इज 15% विच विल बी 2400 लीटर्स। एज अ पर्सन हैविंग ओ, ओ वाला जो है ही कैन डोनेट, वन पर्सन कैन डोनेट 2 liters एट अ टाइम, so how many people will be required, 800 people,
And for A, one person can donate only 1 liter at a time, so we need 2400 people. So total, these are the number of people required. 800 and 2400, dono ko add karenge, answer will be A, 3200. I hope the data interpretation question is clear. Ye thoda sa easy tha last question se. And the purpose was to tell you ki kis tarah ke questions aa sakte hain exam mein. Normally exam mein isi level ka question aayega aapke saamne, jahan par aapko normal si basic si calculation karni hai. Read the question and read the graph very carefully so that you can answer the questions faster. आप क्वेश्चन को स्लो पढ़ेंगे या क्वेश्चन को ढंग से नहीं पढ़ेंगे या फिर ग्राफ को अच्छे से नहीं पढ़ेंगे, यू विल हैव टू स्पेंड मोर टाइम ऑन द क्वेश्चन एंड मोर टाइम ऑन कैलकुलेशन, और आप कंफ्यूज भी होंगे. सो इट्स बेटर टू स्पेंड दैट इक्वल टाइम ऑन रीडिंग द ग्राफ प्रॉपरली एंड रीडिंग द क्वेश्चंस प्रॉपरली, बिकॉज द आंसर इज हिडन इन द क्वेश्चन इटसेल्फ. आई होप लेक्चर वॉज नाइस एंड आई होप यू लाइक्ड इट. ऑल द वेरी बेस्ट, टेक केयर.